Hey, what's up guys? Welcome back to another video. I hope you guys are doing great. और आज की वीडियो में अनबॉक्स करने वाले दो चेल्सी बूट्स को। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो, उससे नोटिफिकेशन मिलता रहेगा जब भी मैं कोई नया वीडियो बनाऊंगा। तो मैंने कई दो बूट्स ऑर्डर किए थे और उनको अनबॉक्स करेंगे, उसकी क्वालिटी के ऊपर बात करेंगे। उससे पहले थोड़ा बूट्स की हिस्ट्री के ऊपर बात करते हैं। तो चेल्सी बूट्स का ही सबसे पहले कहाँ से है और कैसे इन्वेंट हुआ ये जो स्टाइल है। तो बेसिकली गाइस 1851 में ये जो बूट्स है लंदन में इन्वेंट हुए थे और उसको इन्वेंट किया था लाइक जिसने बनाया था शू मेकर थे, उनका नाम था स्पार्क हॉल। और वो एक शू मेकर थे, वो जो लंदन की क्वीन है उनके भी शूज़ बनाते थे। तो सबसे पहले लंदन में आए थे और उसके बाद तो गाइस पूरे वर्ल्ड में फेमस हो चुके हैं और एक स्टाइल स्टेटमेंट बन चुका है जो हमारे पास होना चाहिए। तो इसलिए मैं आपको एक नहीं दो दिखाने वाला हूँ जो कि बहुत बढ़िया क्वालिटी में आते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं अपने पहले बूट्स के साथ। सो गाइस जो हमारा पहला बूट्स है वो है हायरल कंपनी का और वो इस टाइप के व्हाइट बॉक्स में आता है। और अभी थोड़ा मेरा बॉक्स भीग चुका है तो खराब हो गया है। सो ये हमारा बॉक्स है, देखते हैं इसके अंदर कौन सा बूट्स है। सो गाइस जो मैंने ऑर्डर किया था वो किया था मैंने एक ब्लैक स्वेट बूट्स और आप लोग देख सकते हैं आपके सामने रखा हुआ है। मैं भी आपको पास से दिखाऊंगा। अंदर आपको एक सो गाइस अंदर आपको एक बटर पेपर मिलता है देखने को। सो गाइस ये हमारे चेल्सी बूट्स है और ये हमारा पहला बूट है जो कि स्वेट में आता है और ये हायरल्स का है। इसमें आपको बहुत सारे कलर और पैटर्न मिल जाते हैं। स्वेड में आप लेदरराइट भी ले सकते हैं। तो इसका जो MRP है वो है 3000 रुपीज़ और आपको डिस्काउंट में मिल जाता है अमेजोन पे अराउंड लाइक 1500 से नीचे आपको मिल जाएगा। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो गाइस ये हमारा बूट है जो कि ब्लैक कलर का है और क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। तो मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ। तो सो गाइस अभी मैं आपको पास से बूट दिखाता हूँ। तो ये हमारा बूट है और ये स्वेड में है, तो पूरा स्वेड बूट है। यहाँ पे पूरा स्वेड यूज़ किया गया है। यहाँ पे आपको इलास्टिक देखने को मिलता है, तो यहाँ पे इलास्टिक है और काफ़ी इजी रहता है जब उतारते हैं पहनते हैं जब इलास्टिक होता है बूट्स में। और जो उसका सोल एकदम फ्लैट सोल है और इसके अंदर ब्रांडिंग दी गई है। आई डोंट नो आपको दिख रही है बट अंदर ब्रांडिंग दी गई है। यहाँ पे इसमें साइज मेंशन किया हुआ है। सो गाइस इसमें डिफरेंट पैटर्न कलर और डिज़ाइंस आते हैं। तो ये भी एक हायरल्स का बूट है जिसमें ये थोड़ा सा और हाई है और ऑलमोस्ट सेम ही है। और ये भी स्वेट बूट है बट थोड़ा सा डिफरेंट है, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। दोनों बूट्स आपको अंडर 1500 रुपीज़ मिल जाएंगे, तो आप लिंक चेकआउट कर लेना। सो गाइस इन बूट्स को आप स्टाइल कर सकते हैं। तो मैं कुछ वीडियोस और पिक्चर साइड में डाल दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। आप ब्लैक ऑन ब्लैक कर सकते हैं, लाइक आप डेनिम के साथ पहन सकते हैं, आप इसको इनफॉर्मल वे में पहन सकते हैं, फॉर्मल वे में पहन सकते हैं, बहुत ही क्लासी लगते हैं। तो मैं पिक्चर डाल दूंगा, आप चेकआउट जरूर करना। सो गाइस ये हमारा बूट है जो कि ये फ्रीकस्टर्स का और ऐसे इसमें ऐसे यहाँ पे लोगो दिया हुआ है। तो इसको अनबॉक्स करते हैं, लेट्स सी ये वाले बूट कैसे हैं। तो ये सेम हमें एक बूट देखने को मिलते हैं अंदर और साथ में अंदर बिल है और पूरा ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छे इन्होंने पैक किया है पूरा बटर पेपर में। ये इसका कवर दिया हुआ है जो कि काफ़ी अच्छा कवर तो नहीं है बट आप कवर कर सकते हैं इससे। तो ये चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगी। और गाइस जो उसका MRP है बॉक्स में, सो गाइस जो उसका MRP है वो है 3500 रुपीज़ बट आपको अमेजोन पे अच्छे डिस्काउंट पे मिल जाएगा। तो मैं लिंक डाल दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। वैसे HE और मिंत्रा पे भी मिलते हैं तो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो सो गाइस अभी मैं इस वाले बूट को आपको पास से दिखाता हूँ। तो ये बूट है हमारा फ्रीक्सर्स का जो कि मैंने ग्रे कलर में लिया और उसमें भी बहुत सारे कलर आते हैं, काफ़ी अच्छा क्वालिटी है। आप देख सकते हैं अगेन स्वेट बूट है तो पूरा स्वेट यूज़ किया गया है इसमें। और यहाँ पे इसमें अगेन सेम इलास्टिक यूज़ किया है ताकि आप इजीली से पहन सको। पीछे से थोड़ा सा अलग है, लाइक उस बूट पे जैसे ये चीज़ ऊपर था इसमें नीचे है। और यहाँ पे आपको एक टैग मिलता है, ब्रांडिंग मिलती है। सो गाइस जैसे उस वाले बूट का जो सोल था फ्लैट था, इसका फ्लैट नहीं है। तो इसमें पूरा इस टाइप का सोल दे रखा है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इसका जो हील है लाइक जो सोल का हील है थोड़ा उससे ज़्यादा है, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। और इनमें भी बहुत सारे कलर और डिज़ाइन और पैटर्न्स आ सकते हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, तो आप चेकआउट करना। सो गाइस बहुत जल्दी पूरा बूट्स के ऊपर वीडियो है, इसमें आपको डिफरेंट टाइप के बूट्स दिखाऊंगा। और अगर आपको स्वेट लेदर नहीं पसंद तो आप लेदर के लिए भी जा सकते हैं। यू कैन गो फॉर समथिंग लाइक दिस जो कि रेड टेप का है। तो इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चेकआउट कर लेना। गाइस अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। बहुत सारे वीडियो आते रहेंगे शूज़ अनबॉक्सिंग के, फैशन के, ट्रैवल के एंड DIY के। अगर आप वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।